क्या बात है, बड़े चुपचाप से बैठे हो? कोई बात दिल पर लगी है या फिर कहीं दिल लगा बैठे हो? हंसते थे जो बिना बात के भी कभी कभी, आज उन्होंने अपना दामन आंसुओं में सना लिया है। वो मुझसे अभी तक नाराज है, इसका मतलब उसे किसी और ने मना लिया है। तेरी यादों के मंजर मुझे बड़ा रुलाते हैं, तेरे साए मेरी रूह से लिपट जाते हैं, और तू अपनी कसम देकर मेरी शराब छुड़ाती है, मेरे दोस्त तेरी कसम देकर मुझे पिलाते हैं।